الحمد لله الذي عنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وقال تعالى وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. حديث میں آتا ہے کہ ابن آدم پر سب سے بڑی آفت جو آنے والی ہے وہ موت ہے. اور انسانی فطرت یہ ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی آفتوں کے بارے میں بھی سوچتا ہے، منصوبے بناتا ہے، پروگرام بناتا ہے، کل کی سوچ رکھتا ہے. جتنی بھی اللہ نے مخلوق پیدا کی ہے اس میں کوئی مخلوق ایسی نہیں جو کل کے بارے میں سوچتی ہو. چونتی غلے کٹھے کرتی ہے، شہد کی مکھی شہد بناتی ہے، کل کی سوچ سے نہیں، اپنی فطرت سے مجبور ہو کر. اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ میرے کل کام آئے گا. اس کے اللہ نے جبلت ایسی بنائی ہے کہ وہ جمع کرتی رہتی ہے. انسان سوچے سمجھے منصوبے کے مطابق کل کے لیے سوچتا ہے. اللہ تعالیٰ بھی ہمیں کل کے لیے پریشان کر رہا ہے، فکر مند کر رہا ہے. اتقوا اللہ، ڈرو. وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، دیکھو کل آگے کیا بھیج رہے ہو. اور اللہ کا نبی بھی کہہ رہا ہے کہ غدن الحساب ولا عمل، کل حساب ہونے والا ہے اور عمل کوئی نہیں کر سکتا اس وقت. تو یہ سب سے بڑی آفت اور مصیبت ہے کہ انسان یہ دنیا چھوڑ جاتا ہے. کتنے ارمانوں سے آپ لوگوں نے گھر بنائے ہوئے ہیں، اور ہر شخص نے، حتیٰ کہ ایک چڑیا بھی گھونسلہ بڑے شوق سے بناتی ہے. ایک بیا بجڑا وہ چھوٹا سا، وہ بھی بڑے شوق اور ذوق سے اپنے تنکے کٹھے کرتا ہے اور اپنے لیے گھونسلہ بناتا ہے. یہ ہر جاندار کی فطرت ہے کہ رہنے کے لیے کوئی نہ کوئی ٹھکانا تو بناتا ہے. کتنے ارمانوں سے انسان گھر بناتا ہے اور پھر خاموشی سے چھوڑ کے لوگوں کے کندھوں پہ سوار ہو کر جا کر وہ اندھیر کوٹھڑی میں جا کے سو جاتا ہے. سپین سے کمبل منگوائے سونے کے لیے، 10 برس بھی سونے نہ پائے تھے کہ ہمیشہ کے لیے مٹی کی چادر اوڑھ کے سو گئے. بڑے سارے ڈیزائن دیکھ کر پلنگ بنوائے، بیڈ بنوائے، اور جب اٹھے تو ایک پل میں اٹھ کے چلے گئے اور جا کر مٹی کے بستر پہ ہمیشہ کے لیے سو گئے. اپنی خوابگاہ میں بڑی ڈیزائن کی لائٹیں لگوائیں، بڑے اس کے لیے خوبصورت کمکمے بلب لگوائے، اور چند دن بھی نہیں رہنے پائے تھے کہ اٹھ کے اندھیر کوٹھڑی میں جا کے سو گئے. ہر وقت اپنے گھر کو چمکانے والے، جا کر وحشت اور تنہائی کے گھر میں اور کیڑوں کے ساتھ جا کے سو جاتے ہیں. بدن پہ ایک چونٹی آ جائے تو آدمی اس کو جھاڑ دیتا ہے، مار دیتا ہے. آج اس کے بدن پر کروڑوں کیڑے پھر رہے ہیں. اس چہرے کو گرمی سے بچاتا ہے، سردی سے بچاتا ہے، بھوک سے بچاتا ہے، تھکن سے بچاتا ہے. اسی چہرے پر آج کیڑوں کا حملہ ہے. کوئی اس کی آنکھیں کھا رہا ہے، کوئی اس کی گال کھا رہا ہے، کوئی اس کی زبان نوچ رہا ہے، کوئی اس کے ٹانگوں کو لگا ہوا ہے. اور وہ پیٹ جس کو بھرنے کے لیے ساری زندگی تھکے کھاتا رہا،
वही पेट कब्र में सबसे पहले फूट जाता है। और अल्लाह ने फरमाया, ए मेरे बंदे, दुनिया को लालच की नजर से मत देखा करो, कब्र में सबसे पहले तेरे वजूद को जो कीड़ा खाता है वो तेरी आंखें ही होती हैं। सबसे पहले ये शमाल बुझती है और इसी को अल्लाह निकालता है और कीड़ों को खिला देता है। तो जिस इंसान का ये हसरतनाक अंजाम हो कि मौत उसकी शिकारी हो और फाट के फंदे चारों तरफ उसके गिर्द कायम किए जा चुके हों, मुसीबतों की खाइयां कदम कदम पे उसके लिए खोद दी गई हों, गमों के बादल कभी उसके उफक से हटते ही ना हों, खुशियों की किरण बिजली की चमक की तरह आके गुजर जाती हो, परेशानियों और तफक्कुरात के समंदरों में डूबा हुआ हो और बीमारियां उसके साथ अपना किरदार अदा कर रही हों, दोस्तों की बेवफाइयां औलाद की नाफरमानियां उसके दिल पे निश्तर चला रही हों, कब्र रोजाना उसे पुकार रही हो, अना बैतुल वहशा, अना बैतुल दूत, अना बैतुल जुल्मा, मैं तन्हाई का घर, मैं अंधेरों का घर, मैं कीड़े मकोड़ों का घर, मेरे पास आना है तो कुछ ज़ादिरा लेके आना। आप इस जिंदगी की गहराई में जरा देखें, गहराई में तो ये कितनी नापायदार, बेसवाद, बेवफा, बेकरार जिंदगी है कि जहाँ कहीं पल इंसान को करार नहीं, कहीं पल इंसान को ठहराव नहीं, थोड़ी सी खुशियां देखता है और फिर चारों तरफ गम के बादल। एक खुशी को लेने के लिए लाखों इसको पापड़ बेलने पड़ते हैं और वो खुशी आती है और चली जाती है और पता भी नहीं चलता, फिर वही तन्हाइयां, वही गम, वही परेशानियां इसका मुकद्दर बन जाती हैं। फिर एक दिन ये जिंदगी का तार भी तोड़ दिया जाता है और उठा के अपने ही उठा के जाके कब्र में डाल के आ जाते हैं और फिर सही हो जाता है। कुन्ना कनदमान जजीमत हकबतन من الدهر حتى قيل لن يتصدعا فلما تفرقنا كأني ومالكا لطول اجتماع لم نبت ليلة معا میں اور جزیمہ، یہ شعر پڑھا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنے بھائی عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کی وفات پر، کہ میں اور عبد الرحمن ایسے رہے کہ لوگ کہنے لگے کبھی جدائی نہیں ہوں گے، और जब जुदाई पड़ी तो यूं लगता है जैसे कभी मिल बैठे ही नहीं थे, एक पल को भी ना बैठे थे। ये सलात को आप हाथों से परवान चढ़ा रहे हैं तो चंद महीनों के बाद इनको याद भी नहीं रहेगा कि किसी ने हमारे लिए अपनी जवानी को घुलाया था और कोई हमारे लिए गर्मी सर्दी में धक्के खाता था और कोई हमारे लिए अपने जज्बात को सभा करके जोड़ जोड़ के एक एक ईंट जोड़ के हमारे लिए आशियाना बनाया था उसने। याद नहीं रहेगा कि कोई माँ थी जिसने पेशाब धो धो के अपने वजूद को नापाक कर दिया था और पखाने धो धो के अपने आप को भी बर्बाद कर दिया था और रातों को उठ उठ के अपनी हर ख्वाहिश को उसने दफन कर दिया था। जब वो माँ मरेगी, अब तो जिंदगी में ही आंखें फिर जाती हैं, लेकिन जब वो मरेंगे तो यूं लगेगा जैसे कोई माँ बाप के बगैर ही हम हैं, कोई हमारा है ही नहीं, भूल जाते हैं सब। ये बेसबात जहान है, कोई इसमें वफा नहीं, मेहर नहीं, करार नहीं, सबात नहीं। तो मौत इसका सबसे बड़ा हादसा है कि एक वजूद मक्की में जाके सो जाता, फिर एक जमाना आता है कब्र भी उखड़ जाती, कब्र उखड़ जाती। भाई उखड़ नहीं गए थे, पक्की कब्र बनाना पसंदीदा क्यों नहीं कि जो चीज टूटने वाली है उसे मत संभाल कर रखो, उसने टूट ही जाना है, बल्कि मना है पक्की कब्र बनाना। हवाएं आके उसे उड़ा देती हैं, फिर औलाद को ये भी नहीं याद होता कि हमारी माँ कहाँ दफन है, तो कहते यहीं कहीं कब्र थी अब मिट गई, यहीं कहीं अब्बा मरहूम थे अब पता नहीं कहाँ है, वो कब्र पे कब्र चढ़ी। फिर एक दौर और आता है, हवाएं चलती हैं निशान ही मिटा देती हैं, फिर एक और दौर आता है, जमीन ऊपर से नीचे चली जाती, नीचे से ऊपर आती है और वो जो किसी कब्र की गोशे में इसके हड्डियों का एक बुरादा पड़ा हुआ था, बुरादा उसको हवा उड़ा के इस तरह कायनात में बखेर देती है
जैसे ये कभी इस कायनात में बिखरा हुआ था। हल अता अलल इंसान हीन मिन दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा। वो दिन तुझे याद है जब तू कुछ न था, हवा के ज़र्रात में, सूरज की किरणों में और चांद की चांदनी में तू फैला हुआ और बिखरा हुआ था। उसको समेट के गिज़ा बनाई, नुतफा बनाया, इंसान बनाया, फिर मट्टी में पहुंचाया, फिर उसे बुरादा बनाया, फिर जमीन को उल्टाया, फिर हवाओं से उड़ाया और फिर उसे इसी कायनात में गुम कर दिया। क्या इस जिंदगी के लिए हम अल्लाह को नाराज करेंगे? जवानी कितने साल गुजरेगी, कितने साल ये गाने सुनेंगे, कितने साल ये अल्लाह की नाफरमानी करेंगे? तो वक्त कितना है? इधर आए और उठ के चले गए। आज बारात जा रही है और कल उसी का जनाजा जा रहा है। आज एक लड़की डोली में बैठ के घर में उतर रही और कल उसी घर से वो चारपाई पे उठ के मैयत बन के कब्रिस्तान को जा रही। आज इसके सर पे सेहरा सजा हुआ है कि दूल्हा जा रहे हैं, कल उसी के सर पे काफूर लगाया गया है कि मैयत ही आ रही है। इस नापायदार दुनिया के लिए हम अल्लाह को नाराज कर रहे हैं कि कोई पता नहीं कहां मौत की खाई छुपी पड़ी और उसमें गया और बस लौट के कभी ना आया। इस नापायदार जिंदगी के लिए अपने आप को बेच देना बहुत बड़ी हलाकत। मर गया और फिर एक दिन सारी कायनात की मौत आ जाएगी, सभी मौत, सभी मौत का शिकंजा इज़राइल, जिब्राइल को भी पकड़ेगा, मिकाईल को भी पकड़ेगा और तो और आज इज़राइल भी शिकंजे में आ जाएगा, ये देखो पड़ा हुआ है। और फिर उनको भी अल्लाह हवा में उड़ाकर अकेला अपनी जात के साथ कायम, हय्युन क़य्यूम लम यज़ल ला यज़ाल, हमेशा अबदी सरमदी दाइमी अज़ली अपनी जात के साथ सारी कायनात को मार मुर के कहेगा, ऐनल मुलूक, आओ भाई कहां है बादशाह। मन कान ली शरीक अंसल जात, कोई शरीक है तो आज। तो ये इस दुनिया की हकीकत है। तो क्या ये कहानी यहां खत्म हो जाती है कि आए और मर गए और चले गए? तो अकल तो कहती है कि यही खत्म हो जाती है। अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िर, जब हम बुसीदा हो गए तो इन्ना लमर्दूदून फिल हाफिरा, क्या अब हम कब्र से वापस लौटाए जाएंगे, आ जाएंगे? ये अकल का, अकल यही सोचती है, यही कहती। और वही आसमान की खबर क्या है, फइन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा फइज़ा हुम बिस्साहिरा वनुफ़िख़ा फिस्सूर नफ़्हतुन वाहिदा, बुझेगा, मा यंज़ुरून इल्ला सैहतन वाहिदा इन कानत इल्ला सैहतन वाहिदा وحملت الارض والجبال فدكتا دكة واحدة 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 اللي هطارة مارا واحدة دكة واحدة صيحة واحدة زجرة واحدة ایک پکار ایک چان ایک چیخ ایک آواز ایک ہطارة پڑا تم سب پرزے پرزے ہو گئے ایک آواز پڑی تم سب مر گئے। तो अब क्या होगा का फिर एक आवाज और पड़ेगी, फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा, और तुम सब एक मैदान में खड़े हुए, फला अंसाब बैनहुम, ओ चले गए रिश्ते, अब्बा ताया चाचा चाची बेगम मियां सब रिश्ते टूट गए, फला अंसाब बैनहुम, अब कोई रिश्ता नाता नहीं, यौम इज़िन वला यतसाअलू, तो एक जिंदगी और शुरू होगी जिसको अंबिया ने बताया। ये अकल से तो समझ में आने वाली नहीं थी, तो अल्लाह ने बताया कि है वो जिंदगी है, मिन्हा नुख्रिजुकुम तारतन उख्रा, और वो आ रही है, यौम याति, वो आ रहा है, और जब वो आएगा ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निह, कोई बोल नहीं सकेगा, फमिनहुम शकीय्युन वसईद, कुछ दोजख में कुछ जन्नत में,
अम्मा लगीन शकूफ फिल नार, जो दोजख में चले गए, आग का शिकार हो गए, लहुम फीहा ज़फीर व शहीक, उनकी चीखें होंगी, चिंघाड़ना होगा जो कभी भी बंद नहीं होगी, चीखते ही रहेंगे, चीखते ही रहेंगे। अम्मा लगीन सऊदू फिल जन्ना, जो कामयाब हो गए वो जन्नत में चले गए। एक निजाम अल्लाह ताला ने बताया है कि मौत के बाद एक जिंदगी है, और वो जन्नत और जहन्नम का जो फैसला है वो किस बुनियाद पर होगा, वो रिश्ते नातों पर नहीं, माल दौलत पर नहीं, वो मेरे भाइयों अल्लाह की इताअत पर, इस दीन पर जो अल्लाह लेकर आया, जो अल्लाह ने अपने नबियों के जरिए से हम तक पहुंचाया कि ये इस्लाम पे कितना चल, कितना बन के आया है, इस पर फैसला होगा। तो दिन मेरे भाइयों जब कोई साथ नहीं होगा, तो उस वक्त हमारा अमल ही हमें साथ, हमारा साथ देगा, और उस वक्त नेकी की कदर मालूम होगी कि एक हसना कितनी जबरदस्त। तो इस वक्त का जो बातिल है ना, इस वक्त का जो कुफर है, वो हमारा मुल्क नहीं छीनना चाहता, हमारे मुल्क नहीं लेना चाहता, हमारी नस्ल लेना चाहता है, हमारा ईमान लेना चाहता है, हमें खत्म करना चाहता है आखरत के लिहाज से। क्या उनकी तो बर्बाद हुई पड़ी, इनकी भी बर्बाद करो, उनकी उनकी नस्ल ने अपने आप को गुनाहों ने डबोया, अब वो हमारी तरफ हमला कर रहे हैं। ये एटम बम से खतरनाक हमला है कि ये जो नौजवान नस्ल बैठी है ये गाने बजाने की आदी हो जाए, तो बस फिर ये बिक गए, अब ये बकरियों की तरह बिकाऊ माल है, जहां मर्जी जाके बेच दो, जिनके कदमों में सबात नहीं और जिनके कदमों में ठहराव नहीं, ये एक झोंके से उड़ जाएंगे हवा में। तो इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमानों पर रहम है ये तबलीग का काम, तो देखो ना सारा बातिल मेहनत कर रहे थे इनकी नस्ल को खराब कर दो, इनकी नस्ल को खराब। पूरी स्कीम है, हमारी जमात आ रही थी बेल्जियम से इंग्लैंड, बेरी जहाज 4 घंटे का सफर था, तो हमको 50 के करीब हम आदमी थे, हमारी जमात तो सिर्फ 4 की थी, लेकिन हमारे साथ मिल गए बेल्जियम से, इंग्लैंड से, फ्रांस से, तो हमको 50 आदमी थे। तो हमने वहां अजान दी मगरिब की नमाज पढ़ी, फिर अजान दी इशा की नमाज पढ़ी, तो उस पूरे जहाज में एक फिजा कायम हो गई, एक वकार बन गया, नमाज इतना ताकतवर अमल है। 1978 में एक आया था पादरी अब्दुल मजीद, उसका नाम था, फ्रांस में रहता था, वो मुसलमान हुआ ट्यूनस की एक जमात को देखकर, उस जमात के अमीर का नाम था अब्दुल मजीद, तो उसने अपना नाम भी अब्दुल मजीद रखा। जब वो रहमान में आया था तो वो कम से कम 75 बरस से ऊपर था, 75-80 के दरमियान था, लंबा। तो उसने बताया कि मैं 30 बरस से कुरान पढ़ता था, लेकिन कुरान के मुताबिक किसी को देखता नहीं था, यकीन था कुरान हक है लेकिन कोई नजर नहीं आता था। तो एक ये जमात मिल गई, इनको देख के का कुछ मुझे खुशबू आई, उनको अपनी गिरजे में ठहराया, खुद मुसलमान हूं। फिर वो कहने लगा कि मैं आपको 2 बातों की वसीयत करता हूं, एक तो ये कि आपका ये जो लिबास है, पगड़ी है, दाढ़ी है, कुर्ता है, सलवार है, इसको न छोड़ें चाहे आप जहां हो, इसमें जो ताकत है वो किसी चीज में ताकत नहीं, जो आपका जाहिरी हुलिया है। दूसरी चीज क्या है कि जब आप यूरोप में फिरें तो अजान देके बाजमात नमाज पढ़ें, ये 2 बातें खंजर की तरह सीने में लगती हैं। 75 वर्ष जो पादरी रहा हो ये उसका निचोड़ होता, तो दुआ करता था या अल्लाह मेरी फ्रांस में मौत ना आए, किसी मुसलमान मुल्क में मौत है। फिर चिल्ले के लिए गया हुआ था त्यूनस, वहीं इंतकाल हुआ, वहीं दफन। तो एक फिजा बनी, तो उन्होंने फौरन टीवी खोल दिए और इस्लाम की जो तस्दीक शुरू हुई लंदन, उसके वो जो डोवर थी बंदरगाह, वहां पहुंचने तक मुसलसल वो
प्रोग्राम चलाया सिर्फ इस्लाम की तजहीद और मजाक। तो वो तो बेदार हैं, वो तो सो रहे नहीं, उन्हें हमारे घरों में अपना हमारी नस्ल को अपना बना लिया, हमारे घरों में हमारी नस्ल उनकी बन गई। तो ये तबलीग का काम एहसान